किसान गर्मी से बेहाल होता है तो किसान घर की सारी आइसक्रीम खा जाता है, फिर भी गर्मी नहीं कम होती तो कबूतर को उठाकर पटकता है। कबूतर डर के मारे एक तरबूज का ट्रक ले आता है। किसान तरबूज का ठंडा जूस बनाकर पी जाता है, फिर भी गर्मी कम न होती है तो फिर से कबूतर के पास जाता है। अब कबूतर संतरे का ट्रक ले आता है। किसान संतरे का जूस पी जाता है, फिर भी गर्मी कम नहीं होती तो कबूतर करेले का जूस लाता है। किसान जूस को पी लेता है और किसान ठीक हो जाता है और बर्फ की बारिश होने लगती है। कबूतर रोने लगता है। फिर लाइक सब्सक्राइब